रहमान रहीम मेरा नाम है मोहम्मद रियाज़ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं रियाज़ बजमी खुश आमदीद आप सबको जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम उर्दू अदब के जो है वो अहम से अहम तरीन जो अनवाना हैं मेरी कोशिश होती है कि वो आपके सामने पेश किए जाएँ और इस हवाले से मेरी आपसे गुजारिश होती है कि अगर आप हम चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक कर दिया करें और जो है वो कमेंट सेक्शन उसके अंदर अपनी कीमती राय का ज़रूर इजहार किया करें आप लोग माशाल्लाह वीडियो के जो कह लें कि व्यूज़ होते हैं वो कम कम से कम, कम चार सौ के करीब होते हैं लेकिन कमेंट उस पर लाइक जो है वो दस से बीस होते हैं तो कुछ लोगों को पता ही नहीं होता इनतहाई जो है वो लेफ़्ट साइड पे एक बटन होता है उसे आप प्रेस करेंगे तो लाइक हो जाएगा तो आइए जी आज के हमारा जो उनवान है उस पर बात करते हैं वो कौन सा है एक दफ़ा मैं साइड पर होकर आपको ये सारा दिखा देता हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें नज़र आ जाएँ आज जी पाँच जुलाई है दो इंटरव्यू से मुतलक अहम अशार और उनकी तश्री तो मिर्ज़ा गालिब के जो हैं वो चार अशार दो गज़लों से मैंने मंतख किए हैं और इसके अलावा जो है वो इकबाल की आखिरी रुबाई जो मौत से पहले उन्होंने जो है वो लिखी थी तो कुछ लोग इसे कहते हैं जी दस मिनट पहले जो लिखी थी हालांकि ये दस मिनट वाला बात जो है ये गलत है क्योंकि इकबाल की कैफियत मौत से जो है वो कुछ देर पहले जो है वो गशी के दौरे भी पड़े और उनका जो ी मुलाज़म था अली बख्श वो बताते हैं कि उसमें तो दस मिनट पहले तो बंदे को अपनी होश नहीं होती है तो ये कुछ यूट्यूबर यहाँ पर बता रहे हैं कि जी दस मिनट हालाँकि दस मिनट वाली बात गलत है आप इसे यूँ कहें कि मौत से पहले जो आखिरी रुबाई है आप इसे यूँ कह लें तो ये दुरुस्त है अच्छा जी ये एक बड़ा अहम गालिब का शेर है थी नाशे ना गर्दूं दिन को पर्दे में नेहा शब को उनके जी में क्या आया के उरियाँ हो गई अगर हम इनसे के सबसे पहले जो है वो लफ्जी जो है वो तफहीम करें लफ्जी मतलब को जानने की कोशिश करें तो बिना तो नाश का मतलब है नाश कहते हैं जिसे उर्फ़ आम में लाश भी कहते हैं नाश बुनियादी तौर पर जो है ये अरबी ज़ुबान का लफ्सा अरबी से जब ये तुर्की में आया तो नाश से लाश बन गया अरबी ज़ुबान में जो है इसे नाश उस तख्ते को या उस फटे को कहा जाता था जिस पर जो है वो कहले कि मुर्दे को नहलाया जाता है लेकिन बाद, बाद उसी की मुनासबत से जो है वो नाश कहा जाने लगा जब यह लफ्ज़ तुर्की जुबान में पहुँचा तो से लाश जो है वो बन गया तो आगे जी गर्दू कहते हैं आसमान को नेहा कहते हैं छुपे हुए होना तो का मतलब होता है सामने आ जाना या जाहिर हो जाना तो दरअसल इसके अंदर जो है वो अगर देखा जाए तो इसमें इंटरव्यू के अंदर ये किसी से किसी मेरे दोस्त से ये सवाल पूछा गया था ये शेर पढ़ा गया और कहा गया कि इस नाम पे एक नावल भी है नावल निगार का नाम बताइए उन्होंने बता दिया जी डेप्टी नज़ीर अहमद उनका नाम है पहले नावल निगार हैं उसके बाद उनसे पूछा गया कि इस नावल का जो है वो मौज़ू क्या है तो इस नावल का बुनियादी तौर पर जो मौजू है ये आप कह सकते उम्र का एक तसलसल ही था जो बिना नाश के अंदर उन्होंने पेश किया यानी कि मर्द की ज़िंदगी में जो है वो एक औरत की क्या अहमियत है वो कैसे अपने जो है वो मर्द या अपने खामद की ज़िंदगी को जो है वो बेहतर से बेहतर बना सकती है तो बुनियादी तौर पर ये दोनों नावल जो है वो डेप्टी नज़ीर अहमद ने मुसलमान जो लड़कियाँ थी या मुसलमान जो ऐसी खुवात थी जिनकी शादी होने के बाद वो ससुराल जाती हैं तो वहाँ पर जाके वो अपनी जो है वह ज़िंदगी को कैसे अपने मियाँ की ज़िंदगी को कैसे बेहतर

और जो हिंदी है हिंदी ज़ुबान में भी इसे जो है वो सप्तरशी यानी कि सात दरवेशों का झुरमट भी कहा गया तो बुनियादी तौर पे अगर आसमान की तरफ़ देखें तो ये सात सितारे जो हैं वो ऐसा लगता है कि जैसे चार लोग जो हैं वो किसी मैयत को जो है वो कंधा दे के जा रहे हैं लेकिन अगर देखा जा जाए तो हिंदी में इसके अलावा इन्हें जो है वो सात सहेलियों का झुमका भी कहते हैं और जो प्रोफेसर जो यूसुफ़ सलीम चिश्ती हैं उन उनषारहीने गाले में उनका बड़ा नाम है वो कहते हैं कि अगर देखा जाए बाजुज शायराना तखयुल के अलावा इसके अंदर जो है वो जो है वो कोई इस तरह की खास बात नहीं है यानी कि दिन को जो थी बनातु नाश यानी कि मरहूम की बेटियाँ या आप कह सकते हैं नाश या लाश की बेटियाँ दिन को वो कह लें कि आसमान में पर्दों के अंदर छुपी हुई थी रात को पता नहीं उनके दिल के अंदर जो है वो कि क्या बात आई कि वो ऊर्याँ यानि कि नहाँ हो गई और खुलकर सामने आ गईं तो इसके अलावा जो है वो बुनियादी तौर तो पर गालिब के कहने का इसके में जो मकसद है वो ये है कि जी शायर एक ऐसी कैफियत और मस्ती को जो है वो ज़ाहिर करना चाहता है कि रात ऐसी सुहानी थी और इतनी पुरकैफ थी कि ये सब कुछ जो है ये मुमकिन हो गया तो बुनियादी तस्वुर इस शेर के अंदर जो है वो कैफ़ अंगेज़ी है शब महताब आपको पता है जब चांदनी रात होती है और हल्की हल्की ठंडी हवाएं चल रही होती हैं तो इंसान पर जो है वो एक बड़ा अजीब सा तासुर जो है वो पड़ता है और दिलो दिमाग जो है वो इंसान का और ऐसी सुहानी फिजा के अंदर जो है वो इंसान बाज़ जो है वो एक एक ऐसी कैफियत में चला जाता है कि बाज़ वो जो है वो कुछ ऐसा भी जो है वो होना मुमकिन हो जाता है जो आम तौर पर या हालत के अंदर उससे होना मुमकिन नहीं होता है तो लिहाजा कैफ कैफ़ अंगेज़ी और शब महताब के अलावा जो है वो और कोई खास प्रोफेसर यूसुफ सलीम चिश्ती कहते हैं कि शेर के अंदर इस तरह की कोई और खास बात नहीं है आगे जी दूसरा शेर है मिर्जा गालिब का ही है इसी गजल का है सब रकीबों से हूं नाखुश पर जनाने मिसर से रकीब कहते हैं ये जो मोहब्बत की एक कह लें कि ट्राई एंगल होती है इसमें एक आशिक होता है एक माशूक है और एक रकीब होता है अदू भी आप इसे कह सकते हैं अगर आपने वो ही रझा फिल्म देखी हुई है तो एक वो रांझा होता है एक हीरो होती है और उसका जो चच्चा है वो कैदो तो वो आप कह सकते हैं कि वो रकीब है जो मोहब्बत की ट्राई एंगल में दोनों के दरमियान आता है तो वो यहाँ इस शेर के अंदर वो कह रहे हैं कि दुनिया के जितने भी उशाक हैं वो सारे के सारे अपने रकीबों से जो है वो अक्सर औकात ना ज ही रहते हैं क्योंकि वो उनके मोहब्बत के बने बनाए काम को बिगाड़ने का फरीजा सर अंजाम देते हैं लेकिन मिर्ज़ा गलिब कहते हैं कि दुनिया के तमाम उशाक एक तरफ वो अपने महबूब से वो अपने रकीबों से नाखुशी हैं उनसे कभी नाराज़ रहते हैं और उनके वजूद को भी तस्लीम करने से जो हैं वो गुरेजा हैं लेकिन जल्खा इस हवाले से जो है वो ऐसी एक कह लें कि हज़र यूसफ़ा की जो वो है वो आशी गुजरी हैं कि वो खुश थीं वो अपने रकीबों पे ना खुश नहीं थीं क्योंकि वो खुश इस वजह से थीं कि जो है वो जब उन्होंने ये एक दरअसल एक तारीख़ी वाक़े की तरफ शेर के अंदर जो है वो तलमी का इस्तेमाल किया गया और सनत तलमी कहते ही उसे हैं कि जब चंद लफ्जों के अंदर जो है वो किसी बड़े तारीख़ी वाक़े की तरफ इशारा कर दिया जाए उसे सनत तलमी कहते हैं तो यहाँ बुनियादी तौर पर जब उमरा और उस महल के अंदर रहने वाली औरतों ने जो है वो जलैखा को ताने दिए कि तुमने जो है वो एक ग़ुलाम पर जो है वो फ़रिफ्त हो बैठी तो फिर हज़रत जो है वो जुलेखा ने क्या किया कि जुलेखा ने सारी जो मिस्र की वो औरतें थीं उमरा की या जिससे भी उनका तल्लक था जिस क्लास से भी उनको जो है वो मद़ किया गया और उनके हाथों में फल पकड़ा दिए गए और उनके हाथों में छुरियाँ थीं और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो थे वो एक पर्दे में थे और जैसे ही जुलैखा ने कहा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कहा कि अपना पर्दे से ज़रा बाहर आइए तो वो जो है वो औरतें वो आप अलैहिस्सलाम के हुस्न की ताब ना लाते हुए उन्होंने अपने हाथ काट लिए तो इसी वाक़े की तरफ जो है वो इशारा कर रहे हैं कि जलैखा इस हवाले से बड़ी खुश हैं कि वो अपने रकीबों से नाखुश नहीं हैं उन्होंने अपने रकीबों को जो है वो जब सामने पेश किया तो वो भी माह कनान माह कहते हैं चाँद को यानी कि वो कनान के चांद पर वो भी फ्रेफ्ता हो गई थी तो बुनियादी तौर तो पर इसके अंदर जो है वो तलमी का बड़ा खूबसूरती से इस्तेमाल किया है मिर्ज़ा गालिब ने और बुनियादी तस्वुर अगर इस शेर के अंदर देखा जाए तो माकूलीत है या उज़रे फ्रेफ्तगी है आगे तीसरा शेर आता है जी कि कैद में याकूब ने ली गो यूसुफ की ख़बर इसे कुछ लोग यूसुफ पढ़ते हैं सीन पर पेश पड़ा करें कैद में याकूब ने ली गो यूसुफ की खबर लेकिन आंखें रोज़ने दीवारें जिंदा हो गई तो यहाँ पे वो कह रहे हैं कि इस शेर के अंदर भी जो है वो सनत तलमी का इस्तेमाल किया गया है जी सनत तलमी वो हम बता चुके हैं कि किसी तारीख़ी वाक़े की तरफ़ इशारा करने को जो है वो सॉरी <coughs> माफ़ कीजिएगा सनत जो है वो तलमी कहा जाता है तो यहाँ यानी कि कहते हैं कह रहे हैं कि इस शेर के अंदर जो बुनियादी बात है वो ये है कि गो के हज़र याकूबास्लम से उनका बेटा जो है वह हज़र यूसफ्लाम बिछड़ गया था और जब कैद कर दिया गया तो गो के हजरत याकूब्लामर यूसुफ से जो है वो ना मिल सके लेकिन उसके बावजूद भी लेकिन आँखें रोजने दीवारें जिंदा हो गईं लेकिन जिस तरह जिंदान की दीवारें जो थीं वो हजरत यूसफ्लाम को देखती थीं और आप कह सकते हैं कि बे नूर हो गई थी तो यही सूरत हाल हजर जो, जो याकूब इस्लाम की आँखें थीं वो भी क्योंकि हज़र यूसफ़्लाम की जुदाई में रोते रोते जो हैं वो आप कह लें कि बनाई जो है वो चली गई थी तो इसी सूरत हाल को वो कह रहे हैं कि गो के ज़रत याकूबा की जो हैं वो बाकायदा तौर पर वहाँ पर जाके जो है वो ना मिल सके अपने बेटे थे बेटे से कैद खाने में ना मिल सके लेकिन उनकी आँखें वहाँ वो उस जुदाई के अंदर रो रो के जिस तरह जंदान की आँखें जो थीं वो बेनूर हो गई थी तो मौलाना अलताफ़ सिन हाली ने भी इस तरफ इशारा किया है कि उनकी आँखों को रोज़ने जो है वो जिंदा से तशबी देना का मकसद ये है कि उनकी जिंदान की दीवारें भी जो थी वो भी बेनूर थी और हज़रत याकूब इस्लाम की जो आंखें थीं वो भी बेनूर हो गई थी तो बुनियादी तस्वर क्या होता है तसीर इश्क सादिक यानी कि अगर सच्चा इश्क किया जाए तो उसकी बदौलत जो है वो बाहर वो इंसान अगर दूर भी हो तो ऐसा महसूस होता है कि वो आपके पास ही है इसके बाद मिर्जा गालिब की एक और गजल का एक ही शेयर सेलेक्ट किया है उसके बाद जो है वो इकबाल की है पेशा बगैर मरना सका को कन असद वो सरग सरगत खुमार रसुम कयूद था तो ये कुछ फारसी के तरकीब को भी इस्तेमाल किया है मिर्ज़ा गालिब ने तो इस शेर के अंदर भी एक जो है वो सनत तलमी का इस्तेमाल किया गया है और कोह कन से मुराद है पहाड़ खोदने वाला मुराद कौन है फरहाद वो आपने वाक़ जो है वो सुना होगा फ़रहाद को जो है वो शीरी नामी एक कहा जाता है कि जी, जी बादशाह की बीवी सो इश्क हो गया उसकी खूबसूरती की ताब ना लाते हुए जो है वो उस पर फ्रेफ्ता हो गया तो बादशाह ने इससे जान छुड़वाने के लिए कहा कि ये जो महल के के सामने जो पहाड़ है अगर इसकी ओट के पीछे से आप एक जो है वो कह लो कि नहर खोद के ले आओगे तो मैं जो है वो शीरें जो है वो तुम्हारे हवाले कर दूँगा तो कहते हैं ये एक सच्चा आशिक था इसने वो तेशा से मुराद यानी वो पहाड़ खोदने वाला आला कह सकते हैं वो लिया और उसकी मदद से जो है वो वाक़ एक नहर जो है वो खोद के ले आया तो बादशाह ने उससे जान छुड़वाने के लिए किसी के हाथों ये पैगाम भिजवा दिया कि शीरीन जो है उसका तो इंतकाल हो गया उसने जो है वो कुछ रवायात में आता है ख़ुदकुशी कर ली है तो इसने क्या किया कि इसने वही वो जो आप कह सकते हैं वो तेशा था या वो जो औजार था सॉरी जिसकी वजह से ये कानकुनी जिसकी मदद से कर रहा था इसने वही अपने सर में मारा और वहीं पे ढेर हो गया तो मिर्जा गालिब दरअसल ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो को कोकन था यानी फरहाद था इस ये अभी वो इश्क की उन मनाजिल पे नहीं पहुंचा था अगर ये एक सच्चा आशिक था और इसने वो अभी तो ये इब्तदाई मदारज के अंदर जो है वो गर्दशें कर रहा था अगर ये इश्क औज कमाल तक पहुँच चुका होता तो ये जो जहरी इसबाब हैं अकली इसबाब हैं अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करने के अकली इसबाब यही होते हैं किसी औज़ार की मदद से किसी हथियार की मदद से इंसान अपनी जान ले लेता है तो वो कहता था कि इसे अपनी जान लेने के लिए ये पेशे की ज़रूरत जो है वो हर ना पड़ती बल्कि ये अगर मेरी तरह का होता तो ये ये खबर सुनकर ही एक आहे सर्द भरता और वहीं पे ढेर हो जाता लेकिन ये अभी इसकी इब्तदाई मंजिलों में तय कर रहा था वो सरगुश्ता खुमारे रसूमों कयूद यानी कि वो जो पुराने रस्म व रवाज थे यानी कि अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने के लिए ज़ाहरी इसबाब ये उनके लिए वो उन्हीं जो है वो रसूमो रवाज का भी ये पाबंद था इसकी वजह से इसे ये ज़रूरत पेश आई कि इसने वो खुदा या वो पेशा जो था वो अपने सर में मारा और वहीं पे जो है वो मर गया इसे चाहिए था कि एक आहे सर्द भरता और वहीं पे ढेर हो जाता उसके बाद जी एक इंटरव्यू के अंदर सवाल किया गया था कि इकबाल की आखिरी रुबाई जो मौत से कुछ देर पहले उन्होंने लिखी थी पहले भी मैंने बताया कि यूट्यूबर बता रहे हैं कि जी दस मिनट पहले लिखी थी तो दस मिनट तो एक मुमकिन ही नहीं है आपको पता है जब उस वक्त गशी का जब दौरे पड़ रहे होते हैं और आलम नजा का आलिम होता है तो उस वक्त तो इंसान को जो है वो दुनिया के आसमान के पर्दे जो है वो हटा दिए जाते हैं आपने देखा होगा कि अगर करीब उमर्ग का किसी ने आप देखा है तो वो आसमान पर जो है वो एक टिक टिकी लगा कर देख रहा होता है क्योंकि दुनियावी जो पर्दे हैं वो हटा दिए जाते हैं तो वो सब कुछ देख रहा होता है फरिश्ते आ रहे हैं जा रहे हैं तो वो सारा मंजर उसकी आंखों के सामने आ जाता है यही वजह है कि उस वक्त जो है वो कुछ लोग आप उन्हें बुला रहे होते हैं लेकिन वो आपकी बात नहीं सुन रहे होते क्योंकि उनकी जो रबता है वो एक दूसरी दुनिया के साथ हो चुका होता है अच्छा जी वो कौन सी रुबाई थी और उसका जो है वो मफहम क्या है अभी हम करते हैं सरूद रफ्ताबाज़ आयद के ना आयद नसीम अज हिजाज़ आयद के ना आयद दे रोज़गार इं फ़कीर दीगर दनाए राज़ आयद के ना आयद तो इकबाल यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि सरूद रफ्ताबाज़ आयद के न आयद नसीम अज हिजाज़ आयद के ना आयद यानी कि वो कह रहे हैं कि अब वो नसीम की यानी कि हिजाज़ की तरफ से चलने वाली पुरकैफ़ हवा जो है उसका झोंका आना भी मुझे ऐसा लग रहा है कि उसका झोंका भी आना जो है वो बंद हुआ चाहता है और सरामदे रोज़गार इ फकीर कि मेरी ज़िंदगी के जो दिन हैं वो जो है वो इंतहाई मुझे जो है वो अपनी ज़िंदगी ख़त्म होती हुई नज़र आ रही है दीगर दनाए राज आयद के ना आयद और वो साथ कहते हैं कि मुझे इस बात की भी परेशानी है कि मुसलमानों के अंदर कोई ऐसा रहनुमा या कोई ऐसा मुसलमान क्या पैदा होएगा पैदा होगा जो दानाए राज हो जो कह लें कि एक आने वाले वक्त के बारे में मुसलमानों की इस्लाह और बेहतरी का जो है वो बीड़ा उठा सके तो इन्नी ख़्यालत का जो है वो इकबाल ने इजहार किया था तो ये था जी आज का हमारा इंटरव्यू के मुख्तलिफ़ अशार और उनकी तफहीम के हवाले से हम छोटी छोटी वीडियोज़ जो हैं वो अपने कार अपने सामन के लिए बनाते रहते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो बर करम जो है वो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कर दें और अगर अभी आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलिए इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफि